वैसे तो वेस्टीज के सभी प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, मगर मैंने जो सबसे ज़्यादा दिया है लोगों को वो दिया है रेस्पो केयर और नोनी। सर्दी खांसी या गले की कोई भी प्रॉब्लम हो, इसमें अगर रेस्पो केयर और नोनी का के कैप्सूल गर्म पानी से लिया जाए तो बहुत आराम करता है। और जिसको भी दिया है उसको तुरंत आराम मिला है। और ये जो है सबसे ज़्यादा मैं लोगों को देती हूँ, जो भी बोलता है कि मेरा गला ख़राब हो रहा है या मुझे प्रॉब्लम हो रही है, कुछ सांस की प्रॉब्लम है या मुझे दर्द है, मैं हमेशा उसे यही बताती हूँ और वो लेते हैं या खुद भी दे देती हूँ अपनी तरफ से, और उन्हें आराम मिलता है। और ये मेरी सबसे ज़्यादा जाती भी है और सबसे ज़्यादा जो है ये लोगों को असर भी करती है। तो इसको इसका तो मुझे बहुत ज़्यादा विश्वास है।